Hello friends, welcome back to my channel Vivacious Vani. I hope you all are staying safe and healthy at home. Today is a very interesting video. It's all about kitchen DIY. Kitchen is a very special place for us ladies because इतनी गर्मी में हमको बहुत सारा time kitchen में spend करना पड़ रहा है. So इस कुछ काम को अगर हम planning से करें तो थोड़ा समय बच सकता है. DIYs I believe should be such which should be quick, easy, less time consuming and also should be budget friendly and agar purani cheezon se nayi cheeze bana le DIYs mein to usse acha kuch nahi ho sakta. I hope aapko ye DIYs pasand aaye. The first DIY is our upcycling wooden spatulas. ये कुछ पुराने वुडन स्पून्स हैं जो हमेशा हमारे घरों में होते हैं. हमें इन्हें ज़्यादा दिन के लिए यूज़ नहीं करना चाहिए क्योंकि इनमें बहुत सारा ऑयल, अदर सॉसेस, लिक्विड एब्जॉर्ब हो जाता है. इन्हें मैं एक वाइट कोट करूँगी. आप कोई भी प्राइमर यूज़ कर सकते हैं, वुडन प्राइमर या एक्रेलिक कलर्स भी यूज़ कर सकते हैं. फिर मैंने इन पर कुछ पेंसिल्स से कुछ डिज़ाइंस ड्रॉ कर लिए हैं जो डिज़ाइन हमको इन पर ड्रॉ करना है. और हम अकॉर्डिंग अपने लाइकिंग के कलर्स इनको पेंट करने में इनको ब्यूटिफाई कर सकते हैं. जनरली ये वुडन स्पून्स जो होते हैं बहुत लॉन्ग टाइम के लिए यूज़ करने से इनमें बैक्टीरिया फॉर्मेशन होने लगता है क्योंकि ये बहुत पोरस होते हैं. वुड हर चीज़ अब्जॉर्ब कर लेता है. सो एज सून एज यू ऑब्जर्व देम टर्निंग ब्लैक दे शुड बी रिप्लेस्ड सून. Also, while using them, you should try to wash them immediately after use, and also they should not be soaked in water or in sink for overnight. So here is the design which I have done on the wooden spatulas, and you can choose any colors, any designs according to your choice, according to your likings. वैसे वुडन स्पून प्लास्टिक स्पैचुला से बहुत बेटर होते हैं. ये हीट रेजिस्टेंट होते हैं इसलिए मेल्ट नहीं करते. एंड ऑल्सो दे डोंट क्विकली रिएक्ट टू एसिडिक फूड और स्क्रैच पॉट्स एंड बॉल्स एज आ मेटेलिक स्पून्स डू. एंड हमारे नॉन स्टिक पैंस के लिए तो ये बहुत मस्ट होते हैं. तो वुडन स्पैचुलाज यूज तो करने चाहिए पर लंबे समय तक नहीं. इसीलिए instead of throwing them we can make this beautiful decor piece out of them. I hope you like them and I hope that you will also use your old wooden spatulas to decorate them. The second DIY is our menu board. आज ब्रेकफास्ट में क्या बनाऊँ? What should I prepare for lunch? What will you eat for dinner? ये हम सभी को रोज सोचना पड़ता है. फिर सबकी पसंद नापसंद प्री प्लानिंग नहीं हुई तो बहुत सारी चीज़ें नहीं भी बन पाती हैं. मैं अपनी हर चीज़ प्लान करना पसंद करती हूँ. फिर क्यों ना मेन्यू फॉर द वीक ही. Initially, I used to write it randomly on a kitchen notepad, but to make this process easy and organized, I made this menu board. This board can be planned on Sundays. मैं अपनी family के साथ बैठ के decide कर लेती हूँ कि next week कब क्या बनेगा, and उसके accordingly vegetables and grocery list भी बना लेती हूँ, so that I'm prepared for the coming week. Especially if you are a working woman and you have a lot of work at home as well as you have to manage kids, it's really easy and keeps you organized and hassle-free.
By listing every meal for the week, you can even analyze on how healthy are we eating throughout the week and can balance accordingly. Food, what we eat, should be a mix of all healthy vitamins and minerals with a mix of fibers, proteins, etc. So, planning your meals per week is the best idea for the family. It saves our time each day to think, plan and then cook. Also, agar aapke yahan cook bhi aati hai, to it's easy for her to read and prepare food. Also, exceptions are always there. Agar aapko kuch aur khane ka man kare, to you can always have a cheat day. बारिश के दिन पकोड़े नहीं बनाए और पकोड़े नहीं खाए तो बारिश का मज़ा ही कैसे. सो यू कैन ऑलवेज ऑल्टर और हैव अ चीट डे. सो जनरली आई प्लान द मील्स एंड इट हैज़ रियली मेड माई लाइफ रियली ईजी. और सबकी पसंद पूरे वीक में एक बार तो कवर हो ही जाती है. आई होप यू लाइक दिस मेन्यू बोर्ड एंड इफ नॉट सो फैंसी, आप एक छोटे से नोटपैड पे भी ये प्लानिंग कर सकते हैं जो आपके लिए बहुत इजी होगा. द थर्ड एंड द लास्ट वन इज अपसाइक्लिंग दीज टी एंड शुगर बॉक्सेस. आई हैव दीज ओल्ड स्टील बॉक्सेस एट होम जिसका प्रिंट भी निकल जाता है, तो मैंने कुछ सोचा कि इनको रिनोवेट या अपसाइकिल करके कुछ ब्यूटीफुल बनाया जाए. वैसे भी मार्केट में बहुत प्यारे प्यारे टी एंड शुगर के बॉक्सेस आते हैं, बट ये ऑलरेडी घर में थे तो फिर ऐसा लगता है कि इनको ही कुछ नया बनाए रादर देन बाइंग अ न्यू वन. सो एंड आई ऑलवेज लव फ्लोरल प्रिंट्स एज दे गिव मी अ फ्रेश एंड अ सूदिंग फीलिंग. एंड दीज स्टील बॉक्सेस वर रियली ओल्ड, आई वॉज यूजिंग देम फ्रॉम लास्ट 6 years एंड इनका प्रिंट भी निकल जाता है कुछ सालों बाद. ऑल्सो इफ देर इज कलर एंड प्रिंट ऑन समथिंग इट लुक्स मोर अट्रैक्टिव एंड ब्यूटिफुल. जनरली चाय एंड चीनी के डब्बे विजिबल होते हैं किचन में क्योंकि इनको हम बहुत हैंडी रखते हैं या हम ऊपर शेल्फ्स में रखते हैं, तो इनको ब्यूटीफुल दिखाना बहुत ज़रूरी है किचन की ब्यूटी बढ़ाने के लिए. मुझे इन्हें एक नया लुक देना था सो आई ट्राइड दिस. दीज आर कॉस्ट इफेक्टिव एंड विल लुक अमेजिंग ऑन योर शेल्फ्स. ये ड्यूरेबल भी हैं, वॉशेबल भी हैं. ऑफकोर्स हमें इन्हें स्टील के स्क्रबर से वॉश नहीं करना है, बट आप एक बहुत लाइट हैंड से इनको सोपी वाटर से वॉश कर सकते हैं बिकॉज इसमें मैंने गैसो एज अ बेस यूज़ किया है जो वॉशेबल होता है. और ऑल्सो आई एम यूजिंग वॉर्निश, अ स्प्रे वॉर्निश ऑन टॉप ऑफ देम टू सील द प्रिंट, द डिकोपाज एंड ऑल द कलर्स. सो दे आर वॉशेबल एंड ट्रस्ट मी, आई हैव यूज्ड देम. That's why I'm saying this. And they really turned out to be really nice and everybody liked it. You can use your own font according to your choice. And voila, they're looking beautiful. These are the scratch ones. Here I'm using different Fevical colors to just give a shade of peach and pink color on them, just to match the print of the tissue paper. You can choose any color according to your print. Now I'm just detailing and the paint and some of the corrections which were required, and they are ready. And here I've used 2 balls for sugar and 1 balls for tea box for easy identification. Agar name piche bhi ho jata hai to main inko aram se use kar sakti hu. And voila, this is ready. Isn't it looking beautiful? And these are, trust me, these are handmade and you can change them accordingly.
थैंक यू सो मच गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड आई होप यू लाइक देम एंड आप इनमें से कोई एक ना एक DIY ज़रूर घर पे ट्राई करें. इसी तरह के कुछ न्यू DIYs, न्यू आइडियाज़ के साथ फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में. साइनिंग ऑफ वानी. बाय बाय. टेक केयर.